क्या आप यकीन करेंगे कि ये बड़े-बड़े पत्थर एक राक्षस की राख। आज मैं आपको एक ऐसी जगह दिखाने वाली हूँ जो गोकर्णा के पास है और बहुत कम लोग यहाँ आते हैं। मैं बात कर रही हूँ याना केव्स की। ये गोवा से 150 किलोमीटर की दूरी पर है और गोकर्णा से 30 किलोमीटर। ये जगह जितनी सुंदर है, इसकी कहानी उतनी ही इंटरेस्टिंग भी। कहा जाता है एक भस्मासुर नाम का राक्षस जो शिवजी से ही भस्म करने का वरदान लेकर शिवजी को ही भस्म करने लगा था। तब विष्णु जी ने मोहिनी रूप लिया और भस्मासुर को अपनी बातों में फंसाकर यहाँ ले आए और नृत्य करके चालाकी से उसी का हाथ उसी के सर पर फेर दिया और उसी को भस्म कर दिया। यहाँ पहुँचने के लिए आपको घने जंगलों से जाना पड़ेगा। पहुँचते ही आपको 10 रुपीज़ एंट्री फ़ी देकर 15-20 मिनट का ट्रैक करना पड़ेगा। देन फाइनली आपको ये बड़ी सी केव्स दिखेंगी। केव्स में जाने के लिए आपको मंदिर से होकर जाना पड़ेगा। अंदर का व्यू काफ़ी अच्छा है। बेस्ट टाइम टू विजिट हियर इज़ अक्टूबर टू फरवरी। और अगर आप गोकर्णा आ रहे हैं तो यहाँ आना मिस मत करना, क्योंकि नेचर लवर्स को ये जगह बहुत पसंद आएगी। ओके, बाय बाय।